अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक ठाक हैं। हमारे फेसबुक पे पेज ये भी है बाबा के नाम से है, उसे जो सा है जाकर लाइक भी करें और फॉलो भी करें और उसकी वीडियोस को शेयर भी किया करें आगे ग्रुप्स में, पेजेस पे या अपने फेसबुक आईडी पे शेयर किया करें और व्हाट्सएप पे भी दोस्तों को शेयर किया करें, शो कराया करें। माशाल्लाह अच्छे अच्छे जानवर लेके आते हैं, बुरा जानवर हमारी वीडियो में एक भी नहीं होता, अच्छी अच्छी क्वालिटी के जानवर होते हैं। ये देखें माशाल्लाह। और यूट्यूब पे हमारा पेज है, यूट्यूब पे हमारा चैनल है ABF बाबा के नाम से, उसे भी जाके सब्सक्राइब करें। माशाल्लाह ये देखें जानवर, आप बड़ा हैवी किस्म का जानवर आपको दिखा रहे हैं, खसी है। ये देखें माशाल्लाह, ऊपर से दिखाता हूँ मैं आपको, ऐसे नहीं आपको समझ लगेगी। ये देख रहे हैं जानवर, माशाल्लाह हैवी वेट जानवर है। ये देख लें माशाल्लाह, खसी जानवर है और बहुत हैवी जानवर है। ये देखें माशाल्लाह, जिस भाई को भी चाहिए तालब भाई से रब्ता कर सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह, वाइट आइज़ है और खूबसूरत रिंग चीज़ है। तालब भाई दंद दिखाओ, ये चौक है, छेकन कड्डन नहीं दे छिके लगन वाली थोड़ी सी। हाँ, कुर्बानी आ गया तो कुर्बान हो जाए। हाँ माशाल्लाह। ये देखें, जिस भाई को भी चाहिए तालब भाई से रब्ता कर सकते हैं। तालब भाई अपना नंबर 0312 666 2996। ये तालब भाई का नंबर है, आप रब्ता करके जानवर ले सकते हैं। माशाल्लाह जानवर दिखाता हूँ आपको। ये देखें माशाल्लाह, हैवी वेट है। 120 किलो इसका वज़न होगा, 3 मन। ये देखें माशाल्लाह, जिस भाई को भी चाहिए तालब भाई से रब्ता करके ले सकते हैं। नंबर मैंने आपको दे दिया। 120 किलो का जानवर है ये। माशाल्लाह बहुत हैवी जानवर है। और भाई यार हमारे पेज को लाजमी लाइक फॉलो करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ABF बाबा के नाम से चैनल है, उसे सब्सक्राइब कर लें। माशाल्लाह अच्छे से अच्छे जानवर आप भाइयों के लिए लेके आते हैं। ये देखें माशाल्लाह, जानवर की खूबसूरती देखें। ये देखें माशाल्लाह, गोश्त है सारा। जिस भाई को भी चाहिए तालब भाई से रब्ता कर सकते हैं। ओके भाई जान, अल्लाह हाफिज़।